हेलो गाइज, आज हम लोग एक नया मैकेनिकल कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं, जो कि बहुत ही बेस्ट प्राइस में और बहुत ही बढ़िया। हम इसको आज ही अमेज़ोन से बाई किए हैं, तो आप लोग को सोचे कि इसका अनबॉक्सिंग करके दिखा दें। देखिए, इस मैकेनिकल कीबोर्ड का नाम है रेड गियर। और चलिए इसका फटाक से अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। देखने में तो काफ़ी फिट लग रहा है और ये कोई ज़्यादा प्राइस का भी नहीं है। अभी डेल सप्ताह डेम चल रहा था, इसलिए मैंने इसको ख़रीदा अमेज़ोन से और मुझे इसका ज़रूरत भी था। आप देख सकते हैं इसका कीबोर्ड भी काफ़ी हैवी है और मैकेनिकल इस साइड से भी देख लीजिए, और एलईडी लाइटिंग भी है इसमें। चलिए इसका आप टेस्ट करके देखते हैं। चलिए अब इसको टेस्टिंग कर लेते हैं फटाक से। आप लोगों को दिखाता हूँ कैसा काम कर रहा है और कितना अच्छा है कितना ख़राब है। ये इसमें यूएसबी वायर दिया है, जॉइंट है जो, और बाकी सब इसमें देख लेते हैं। ये मेरा डेल का लैपटॉप है। चलिए यूएसबी कनेक्ट करते हैं। ये हो गया कनेक्ट। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा दिख रहा है और इसका प्राइस भी कोई ज़्यादा नहीं है, 1299 का है। वैसे तो प्राइस ज़्यादा था, डेल सॉफ्टवेयर डे में मैंने लिया है। चलिए इसका टेस्टिंग करके देख लेते हैं हम लोग, कीबोर्ड कैसा काम कर रहा है, कंफर्टेबल है या नहीं है। बहुत ही स्मूथ काम कर रहा है और आवाज़ भी इसका देख सकते हैं, बिल्कुल मैकेनिकल कीबोर्ड है, गेमिंग भी है। और ये 1299 का हमने बाई किया है अमेज़ोन से, और फ्लिपकार्ट पे इसको हमने कंपेयर किया था तो इसका दाम 1999 रुपये था। और डील्स ऑफ द डे में हमने मंगाया इसको अमेज़ोन से। बहुत ही बेस्ट प्राइस में बहुत ही बेस्ट कीबोर्ड आया है। इसके लिए निश्चिंत रहें। आपको अगर ये ख़रीदना होगा तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दे रहा हूँ, अमेज़ोन से जाके आप बाई कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। मिलेंगे फिर अगले वीडियो में नए वीडियो के साथ।